हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल तनुज कुक हाउस में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा ठंड का मौसम है और ठंड बहुत ही बढ़ गई है। और इस मौसम में सर्दी जुकाम और खांसी का बहुत ही डर लगा रहता है कि कहीं बार हमें कुछ भी हल्का काम करने से या चलने पर भी सांस लेने में तकलीफ होती है, सांस फूलती है, सीढ़ियाँ तक चलने में तकलीफ होती है, या सर्दी जुकाम खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो मैं आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, इससे आपको इन सारी तकलीफ़ों से राहत मिलने वाली है। बच्चों को, बड़ों को, सभी को सर्दी जुकाम में इससे बहुत जल्द आराम मिल जाता है। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं लौंग। तो मैंने यहाँ 4 से 5 कलियाँ लौंग की ली है, जो सी विटामिन से भरपूर होती है और ये इम्यूनिटी पावर बढ़ाने में और सांसों की कई बीमारियों में बहुत ही लाभदायी होती है। हमें फूल वाली लौंग लेनी है। अब हम लेते हैं काली मिर्च। लगभग 8 से 10 काली मिर्च मैंने यहाँ ली है। काली मिर्च से गले का दर्द या बलगम हो उसे आसानी से निकालने में बहुत फ़ायदा होता है। अदरक के गुण मैं आगे बताने वाली हूँ। और अब हम लेते हैं तुलसी के पत्ते, जो औषधीय गुणों से भरपूर है। कई बीमारियों का ये रक्षा कवच कहा जाता है इसे। इससे सर्दी, खांसी, बुखार, मधुमेह और इस प्रकार बहुत सारी बीमारियों से राहत मिलती है। तो अब हम इस पत्तों को अच्छे से धोकर लेंगे। यहाँ हमें लगभग 10 से 15 पत्ते लेने हैं। और अब हम लेते हैं 4 से 5 दालचीनी। दालचीनी बहुत ही फायदेमंद होती है सर्दियों में, क्योंकि इसकी तासीर ही गर्म होती है। और इसी के कारण सर्दियों में जो सर्दी होती है, खांसी जुकाम होता है, इसके इलाज के लिए इसे लिया जाता है। और अब लेते हैं अदरक। अदरक को कद्दूकस करके हम लेंगे। अदरक में बहुत लाभदायी गुण होते हैं, जिससे सर्दी खांसी कम होने में बहुत मदद मिलती है। हमारा वजन कम करने में भी हेल्प करता है। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पतीला गर्म करने के लिए रखा है और अब हम इसमें ऐड करते हैं 1 गिलास पानी। पूरा 1 गिलास पानी मैंने इसमें डाला है। पानी को उबाल कर लेना है। गैस फ्लेम हमें धीमी रखनी है। तो ये देखिए, धीरे धीरे उबाल आना चालू हो गया है। पानी हल्का सा गुनगुना गर्म हो गया है, बबल्स भी आना चालू हो गया है। तो अब हम इसमें डालते हैं लौंग। 4 से 5 लौंग की कलियां हम इसमें डालते हैं। और अब हम इसमें डालते हैं काली मिर्च। लगभग 8 से 10 काली मिर्च हम इसमें डालेंगे। अब हम डालते हैं दालचीनी। यहाँ मैंने बड़ी 2 स्टिक्स दालचीनी की डाली है। और अब हम इसमें डालते हैं तुलसी के पत्ते। तो हमें अच्छे से तुलसी पत्ते को धोकर लेना है। डालते हैं 10 से 15 तुलसी पत्ते हमें इसमें डालनी है। तो अब हम अदरक को भी इस प्रकार से कद्दूकस करके डालते हैं। मैंने थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके पहले से ही लिया था, तो और थोड़ा हम इसमें डालेंगे। लगभग मैंने यहाँ पूरा मिला के 2 इंच अदरक लिया है। डालते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। इससे बहुत जनों को आराम मिलने वाला है। अब हम डालते हैं स्वाद के लिए 1 पिंच नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, चाहे तो आप सेंधव नमक भी डाल सकते हो। 1 मिनट सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर लेते हैं। और अब हम इस सारे इंग्रेडिएंट्स को ना उबाल कर लेने वाले हैं। लगभग ये जो 1 गिलास की क्वांटिटी हमने पानी की डाली थी, उसे हाफ रिड्यूस होने तक हमें इसे धीमी आंच पर बॉईल करके लेना है, उबालना है। तो इसे लगभग 10 मिनट लगने वाले हैं। 10 मिनट के बाद ये देखिए, हमारा जो पानी है अच्छे से उबल कर आधा हो गया है और सारे इंग्रेडिएंट्स का अर्क इसमें उतर गया है। तो ये देखिए, अब हमारा जो काढ़ा है, इसे हम तुलसी काढ़ा कह सकते हैं या दालचीनी काढ़ा कह सकते हैं, आयुर्वेदिक काढ़ा भी कह सकते हैं, पीने के लिए रेडी है। गर्मा गर्म एक जो काढ़ा है, हमें लगभग दिन में 3 से 4 बार पीना है। तो अब हम इस काढ़े को इस प्रकार ड्रेन करके लेते हैं। इस काढ़े को गरम गरम पीना ही बहुत ज़रूरी होता है। तो लगभग कम से कम 3 बार दिन में इसे पीना बहुत ज़रूरी है। बहुत जल्दी से खांसी और जुकाम में इससे आराम मिलता है। आप ज़रूर इसे बनाकर देखिएगा। सर्दी जुकाम की वजह से सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही है, तो आपको ज़रूर एक काढ़ा बनाकर पी लेना चाहिए। बच्चे बड़े सभी को इससे बहुत तुरंत ही आराम मिल जाता है, आसानी से सांस ले पाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी है? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना है और शेयर करना। कमेंट बॉक्स में कमेंट भी ज़रूर लिखना।
और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। नीचे नोटिफिकेशन बेल है, इसे भी हिट कर देना है। तो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।